తెలంగాణ భాష ఇది తేనే చింది భాష మధు కమ్మల తంగెడు పూల బంగారి ఆశ తెలంగాణ భాష ఇది తేట సెలిమె ఊట జమ్మి చెట్టు ఎలుగు జల్లె కలం నుండి జారినట్టి కమ్మని భాష ఓ వట్టి కోట వరదాచార్య సిద్ధవాసినారే కళం నుండి ఒలికినట్టి తీయని భాష బాని సత్వ బతుకునే తరిమి కొట్ట కలం వట్టి బరిగి తీలడాయికి దిగింది భాష ముల్కి పోరుకానమై సకల జనని నాదమై కొట్లాటకు దిగిన కోట్ల గొంతుల భాష మాటలు వచ్చిండని అచ్చిండని పలుకులు ఓ మెరిసే బోడాలు విరిసే బతుకమ్మలు కాముడాట కోలాటపు పాటలు ఓ గుసాడి ఆటలు లంబాడి తీగులు మేడారం సమ్మక్క జాతరలు ఓ గల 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 సిరినదులై పచ్చ పచ్చని మగాణులై యాదాద్రి కుమర వెళ్ళి కోవెలై సింగరేణి సైరనై మగ్గమై సింగూరు నీటి తడై తాకిన భాష ఓ రక్తానికి వేడిని కళానికి వాడిని అందించిన అక్కిలాంటి ఉద్యమ భాష తెలంగాణ భాష ఇది తేనె చింది భాష బతుకమ్మల తంగెడు పూల బంగారి ఆశ తెలంగాణ భాష ఇది తేట సెలిమె ఊట జమ్మి చెట్టు ఎలుగు జల్లె జానపదుల శ్వాస అల్లుకున్న భాషలో చినుకు పడితే మట్టి చింది వాసనలు ఓ చిందువొగ్గు పీరీలు పోతరాజు ఆటలు శివ సత్తులు రంగములో రాగాలు ఓ పోరాట పాటలు చల్ పోట్లాడే ఆటలు ఆయుధమై అక్షరమై నేర్పెను ఓ కాకతీయులా గుండె ధైర్యమై గోలుకొండ పాపన్న శౌర్యమై పాల బిట్ట పలికేటి పలుకులై ఓ తెలంగాణ పుడమిపై సాహిత్య అకాడమై తల ఎత్తిన తల్లి తెలంగాణ భాష బహు సింగరేణి సైరనై సిరిసిల్ల మగ్గమై సింగూరు నీటి తడై తాకిన భాష ఓ రక్తానికి వేడిని కళానికి వాడిని అందించిన అక్కిలాంటి ఉద్యమ భాష తెలంగాణ భాష ఇది తేనె చింది భాష బతుకమ్మల తంగెడు పూల బంగారి ఆశ తెలంగాణ భాష ఇది తేట సెలిమె ఊట జమ్మి చెట్టు ఎలుగు జల్లె జానపదుల శ్వాస జన్మ
బృహస్పతి ప్రసూదాస్తానో ముంచంతం యా ముహూర్తే భోజనార్దనః తావదామవహర్తారం దాతారం సర్వదం పదాం లోకాభిరామం శ్రీరామం భూయో భూయో నమామ్యహం గజాననః వక్రతుండ శూర్పకర్ణో హేరంబ స్కందపూర్వజః షోడశైతాని నామాని యః పఠేత్ శృణ్యాదపి విద్యారంభే వివాహే చ ప్రవేశే నిర్గమే సా సంగ్రామే సర్వకార్యేషు విఘ్నస్తస్య నిజాయితే గట్టిగా చప్పట్లు ధ్రువంతే రాజా వరుణో ధ్రువం దేవో బృహస్పతి. నుండి మనం సిఎస్ఆర్ ఫండ్స్ రిక్వెస్ట్ చేశాము, వారు ఇవ్వడం జరిగింది. 7 crores ఇచ్చారు మొత్తం నిజామాబాద్కి, అందులో 3 crores మనం ఇక్కడ హాస్టల్కి యూజ్ చేస్తూ ఉన్నాము. దానికి ప్రత్యేకించి బిహెచ్ఎల్కి సంబంధించినటువంటి వారికి మనస్ఫూర్తిగా ధన్యవాదాలు తెలియజేస్తూ డిప్యూటీ సీఎం గారిని, ఇప్పుడు బిహెచ్ఎల్ నుంచి వచ్చినటువంటి వారికి కొంచెం చిన్న సన్మానం చేయవలసింది కోరుతాం. థ్యాంక్ యూ. నిజామాబాద్ జిల్లాలో నిజామాబాద్ అర్బన్ నియోజకవర్గంలో ఇఫ్తార్ బిందు కోసం అని చెప్పి గౌరవ ముఖ్యమంత్రి గారిని, డిప్యూటీ సీఎం గారిని ఇక్కడికి ఇన్వైట్ చేయడం జరిగింది. వారు దయతోని వాళ్ళ ఇఫ్తార్ బిందులో పాల్గొనడానికి నిజామాబాద్ పట్టణానికి రావడం అన్నది చాలా సంతోషం. వారు వచ్చినటువంటి సందర్భంలో కంప్లీట్గా హైదరాబాద్ తర్వాత అతి ఎక్కువ మైనారిటీ ముస్లిం సోదరుల పాపులేషన్ నిజామాబాద్లో ఉంటుంది కాబట్టి ముస్లిం సోదరులకు ఈ ప్రభుత్వం చేస్తున్నటువంటి అన్ని కార్యక్రమాలు సరైన రీతిలో వారికి అందే విధంగా చాలా చక్కగా ఇప్పటి వరకు రివ్యూ కూడా చేసుకోవడం జరిగింది. హైదరాబాద్లో హాస్టల్స్ నెక్స్ట్ సంఖ్య నిజామాబాద్లోనే చాలా పెద్ద ముస్లిం రెసిడెన్షియల్ స్కూల్స్ కూడా మనం ఇక్కడ ఏర్పాటు చేసుకోవడం జరిగింది. సో ఆ కార్యక్రమాలన్నింటినీ రివ్యూ చేసుకోవడంతో పాటు దాదాపుగా 1 crore rupees బిహెచ్ఎల్ నుండి సిఎస్ఆర్ ఫండ్స్ కింద నిజామాబాద్ పార్లమెంటరీ కాన్స్టిట్యూన్సీ తీసుకున్నాం. దాని యొక్క శంకుస్థాపన కూడా ఇవాళ గౌరవ ఉప ముఖ్యమంత్రి గారు చేసుకోవడం చాలా సంతోషంగా ఉంది. ఈ సందర్భంగా మళ్ళా ఒక్కసారి ముస్లిం సోదరులందరికీ కూడా రంజాన్ పండుగ శుభాకాంక్షలు తెలియజేస్తా ఉన్నాను. థ్యాంక్ యూ. ఎమ్మెల్యే గారు గుప్తా గారు అధ్యక్షతలో ఇఫ్తార్ పార్టీ జరుగుతుంది. తప్పకుండా మా తెలంగాణ వచ్చే తర్వాత మా ఆనబుల్ సీఎం గారు రంజాన్లో అంటే చాలా ఇంపార్టెన్స్ ఇచ్చారు. రంజాన్లో నియర్లీ 20 crores బడ్జెట్ శాంక్షన్ చేశారు. 800 మస్జిద్లో ఇఫ్తార్ పార్టీ అరేంజ్ చేశారు. ఈ తెలంగాణలో అంటే గంగా జమున తహజీబ్ ఇండియాలో 1 ఉంది మన దగ్గర. మన దగ్గర తెలంగాణ వచ్చిన తర్వాత మా కల్చర్ చాలా బాగా జరిగింది. ఇంతకుముందు నిజాం ఇస్టేట్లో నిజాం చెప్తున్నారు మా హిందూ ముస్లిం మా కళ్ళు ఉంది, ఒకటి 2 crores ఉంది. మా అనుభవ సింగ్ గారు 1 crore అందరూ ట్రీట్ చేస్తున్నారు. ఈరోజు ఇక్కడ బిహెచ్ఎల్లో అంటే ప్రొవైడ్ చేశారు 7 crore rupees. ఇప్పుడు పాలిటెక్నిక్ కాలేజ్లో అంటే ఫౌండేషన్ పెట్టారు. అందరికీ ఇక్కడ ఉన్న నిజామాబాద్ పిల్లలకు చాలా శుభాకాంక్షలు చెప్తున్నారు. ఏంటంటే చాలా మనకు చాలా ఫ్యూచర్ బాగా అవుతుంది అందరూ పిల్లలకి. తప్పకుండా నిజామాబాద్లో అంటే చాలా బాగా డెవలప్మెంట్ వస్తుంది. నిజామాబాద్లో ముస్లిం పాపులేషన్లో హైదరాబాద్ తర్వాత 2 పొజిషన్లో ఉన్నారు. అందరికీ రంజాన్ నెలలో అంతే అందరికీ శుభాకాంక్షలు చెప్తున్నాను. తప్పకుండా మా కవితా మేడం గారు మా అధ్వర్యంలో మా ఎంపీ చాలా ఇక్కడ నిజామాబాద్లో చాలా బాగా డెవలప్మెంట్ వస్తుంది. అందరూ అంటే చాలా అప్రిషియేట్ చేస్తున్నాను, నేను బి చాలా అప్రిషియేట్ చేస్తున్నాను. అంటే తెలంగాణ వచ్చినప్పుడు చాలా పోటీ చేశారంటే మా కవితా మేడం చేశారు జాగృతి సేన ద్వారా. చాలా ఇప్పుడు తెలంగాణ వచ్చే తర్వాత అవి జాగృతి సేన అవి చాలా కోఆపరేట్ చేసి చాలా తెలంగాణ డెవలప్మెంట్ చాలా పని చేస్తున్నారు. నా ద్వారా ఆయనకు చాలా శుభాకాంక్షలు. నెట్ల తెచ్చుకోనే నేల తల్లి తల్లి నీ పాలదారలే, రేగడిలో పారే నీరై నీ గుండెల గదిలో గనులే, తరతరాల తరగని సిరులై జనని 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 జై తెలంగాణ. నీ వంటి తల్లి లేదే జగతిలోన, అంటి పాపల్లోన మా ఇంటి తీసి నీ ఒంటి మీద పొంగే నవధాన్య రాసి. అమ్ముగన్న తల్లి మా జన్మభూమి, నిన్ను మించి దైవం మాకున్నదేమీ.
నాడవుల నిలయం. మహనీయులు నటించిన భువనం తరతరాలకు ఓని దర్శనం, కాళోజీ కవితలమవుతాం, దాశరథి పద్యాలవుతాం, పోతనలో పావాలవుతాం, సోమనకి స్నేహితులవుతాం, గమ్యం ముద్దాడి వస్తాం. జనని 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 తెలంగాణ నీ వంటి తల్లి లేదే జగతిలోన, కంటి పాపల్లోన మా ఎంటి పీసి, నీ వంటి మీద పొంగే నవధాన్య రాసి. తెలంగాణకి డిప్యూటీ చీఫ్ మినిస్టర్ అలీ జనాబ్ ఇజ్జత్ బాబ్, మొత్తం మొహమ్మద్ మహిమూద్ అలీ సాహబ్ భీ తశరీఫ్ లా చుకే, ఉన్సే భీ గుజారిష్ కర్తా హూ డైస్ పర్ తశరీఫ్ లాయే, ఉసీ తరీకే సే నిజామాబాద్ ఎంఎల్ఏ అర్బన్ డిగా తశరీఫ్ లాయే. నహీ బైఠే హో భాయీ, ఆఓ జల్ది హో, స్టేట్ కే సామ్నే ఆఓ జల్ది హో. మై కలెక్టర్ సాహబ్, గ్రామ గవర్నర్ సాహబ్ సే గుజారిష్ కర్తా హూ కే డైస్ పర్ తశరీఫ్ లాయే. ఆప్ లోగ్ కుర్సీయో పే తశరీఫ్ రఖియే, భాయీ హో జాతే. హైదరాబాద్ పిచ్చే కరే, హైదరాబాద్ ఆగే ఆ జాయే. కరో ఫోన్ మేమే
इमरान शेजार तेरे इधर कशिप है मैं हमारे निजामबाद अरबा एमएलए आली जनाब बिगाला गणेश गुप्ता साहब से गुजारिश करता हूँ कि अपने ख्याल का इजहार करें। ये प्रोग्राम में तेलंगाना के डिप्टी मिनिस्टर अली साहब और निजामबाद के एमपी कविता मैडम जी और निजामबाद के मेयर डॉक्टर सुजाता जी, कलेक्टर साहब, जॉइंट कलेक्टर साहब और बामन साहब, सदर जी, इमरान शहजाद, तारिक अंसारी, सब मेरे भाइयों, काफी 15-20 दिन से मैं 30-35 आज इतना अच्छा माहौल जम गया जो तेलंगाना हुकूमत से पिछले साल 10 लाख रुपए निजामबाद शहर को देंगे दावत इफ्तार बनाने के लिए था। जबरदस्त पार्टी दिए थे और 5,000 लोगों को, गरीब से गरीब लोगों को कपड़े भी दिए थे, लेकिन इस बार हुकूमत ने कहा लोगों को खाना खिलाओ। हमारे माइनॉरिटी लीडर्स के थ्रू हम लोग मस्जिदों में, अलग अलग बस्तियों में, अलग अलग गली में 10 मस्जिदों में इफ्तार करके और 5,000 लोगों को, निशान हमारा कविता मैडम ने 4,000 और ज्यादा कपड़े भिजाए थे। निजामबाद शहर में पूरा 9,000 लोगों को कपड़े बांटा गया है। और तेलंगाना आने के बाद हमारे जैसे टूरिस्ट के थ्रू माइनॉरिटी स्कूल है जो बच्चों को एक एक बच्चे के ऊपर 1,00,000 रुपए जो खर्च करते हैं और उसके बाद 7,000 दे रहे थे, अभी 75,000 रुपए दे रहे थे, अभी 1,116,000 रुपए अभी बढ़ा के देने वाला हूँ। अभी चेहरा आपका है अपने हाथों से, उसके साथ में जो मुझे जिता के यहाँ पे खड़ा किया है, इसके लिए जिसकी भी शादी होती है दुल्हन के लिए एक साड़ी उनके पैसे से चेक के साथ दे रहा हूँ। ये मुझे बहुत खुशी की बात है, ये ऊपर वाला जो मुझे मौका दिया है। और आज के मेहमान महमूद अली साहब बात करना अच्छा है क्योंकि सारे स्कीम सारे चीज आपको बताएंगे। आज ये इफ्तार के साथ जो माइनॉरिटी बच्चों के लिए, 9th क्लास जो पढ़ रहे लड़कियों के लिए साइकिल के डिस्ट्रीब्यूशन करके वहां से पॉलिटेक्निक कॉलेज में 3 करोड़ रुपए से हॉस्टल के लिए फाउंडेशन स्टोन डाल के वहां से गिरिराज कॉलेज जो मशहूर हमारे निजामबाद के कॉलेज है वहां पे कंपाउंड 1 करोड़ रुपए के फाउंडेशन डाल के फिर हमारे माइनॉरिटी स्कूल धर्मपुरी हिल्स में 18 करोड़ रुपए से जो स्कूल बनाने वाले हैं गर्ल्स को उसके फाउंडेशन स्टोन डाल के यहाँ पे आए हैं। बहुत खुशी की बात है जो हमारे सामने साहब यहाँ पे मौजूद है और निजामबाद आवाम के तरफ से कविता मैडम जो इफ्तार पार्टी ऑर्गेनाइज किया है हमारे तरफ से मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। और रमजान मुबारकबाद देते हुए मैं अपनी बात खत्म करता हूँ। खुदा अब्दुल हलीम साहब और जमीयत उलमा के सदर मौलाना लईस साहब और सुन्नी जमात के सदर मौलाना रशीद साहब और सुन्नी जमात के सदर मौलाना अब्दुल करीम साहब और अहले हदीस के सदर वलीउल्लाह साहब और आई बेसो लोगों का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूं। इस मौके पर हमारे तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर आई जनाब युजत पा पेश किया था के लिए दावत इफ्तार का तेलंगाना के सुगंधित खान पान जो इंतजाम किया गया है जो हमारे तेलंगाना के अंदर 60,000 मुस्लिम गरीब लड़कियों के लिए 60,000 बहनों के लिए हमारे शादियों के अंदर 1,00,000 रुपए दिया। उसी तरीके से हमारे निजामाबाद एमपी मोहतरमा कविता मैडम जी
जो 12% रिजर्वेशन के अंदर जो हमारे तेलंगाना के अंदर असेंबली में बिल पास करके उसको पार्लियामेंट के अंदर भेजा गया और पार्लियामेंट में बिल नहीं लगाने की वजह से एक महीने तक जो पार्लियामेंट चला हमारी धरना किए 12% रिजर्वेशन के लिए पार्लियामेंट के सामने रोड के ऊपर बैठ कर धरना किए। हम सारे तेलंगाना के मुसलमानों की तरफ से हमारे निजामाबाद एमपी हमारे कैदी से शुक्रगुजार है और इस निजामाबाद एमपी मोहतरमा कविता मैडम से गुजारिश करता हूँ कि वो अपने ख्याल का इजहार करें। सबको मेरा सलाम, खासकर हमारे निजामाबाद में आज के इफ्तार में शामिल होने के लिए हमारे डिप्टी सीएम साहब महमूद अली साहब जनाब निजामाबाद, क्योंकि निजामाबाद के ऊपर खास करके उनका अटेंशन और मोहब्बत हमेशा अपने साथ रहा है, स्पेशली माइनॉरिटी इश्यूज में कभी भी जो भी रिक्वेस्ट हमारे तरफ से जाता है महमूद अली साहब इमीडिएटली उसको सैंक्शन करके दे देते हैं। इसीलिए आज हैदराबाद के बाद अगर ज़्यादातर माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल्स निज़ामाबाद में है तो महमूद अली साहब का कॉन्ट्रीब्यूशन बहुत ही बड़ा इसमें है, उनको मैं तहे दिल से पूरे निज़ामाबाद के आवाम की तरफ से शुक्रिया अदा पेश करती हूँ। और वो बहुत बहुत हार्टफुली उनको निज़ाम हमारे कलेक्टर साहब भी हैं, उनको भी आज के इफ्तार में शामिल होने के लिए मैं शुक्रिया अदा पेश करती हूँ। हमारे जॉइंट कलेक्टर साहब हैं, हमारे मेयर साहब हैं, हमारे MLA साहब गणेश गुप्ता साहब हैं, वो भी बहुत ही इंटरेस्ट लेके सारे माइनॉरिटी इश्यूज में काम कर रहे हैं, उनको भी मैं आज के इफ्तार में बहुत ज़्यादा उनका इंटरेस्ट लेके लोकेशन भी उन्होंने सेलेक्ट किया है तो उनको और साथ में अपने अनिल भाई हैं और मुजीब भाई हैं और जितने भी हमारे निज़ामाबाद के नवीन भाई हैं सुनहर भाई हैं और जितने भी हमारे TRS पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव हैं तारिक अंसारी साहब हैं, उन सबको भी मैं बहुत अप्रिशिएट करती हूँ क्योंकि इंटरेस्ट लेके जितने भी इश्यूज़ यहाँ के हैं हमेशा उसको सॉल्व करने के लिए कोशिश करते रहते हैं। खासकर आज के इस इफ्तार में शामिल हो रहे हैं हाफिज नाइक साहब को मैं बहुत बहुत शुक्रिया पेश करती हूँ। ऐसे ही जमात इस्लामी के मौलाना अब्दुल हलीम साहब हैं, उनको भी मैं वेलकम करती हूँ और अहले सुन्ने सुन्नतुल जमात के अब्दुल रशीद रजवी साहब हैं, उनको भी मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा पेश करती हूँ और वेलकम करती हूँ। साथ में हमारे जमात अहले हदीस के जनाब वजीरुल्लाह साहब हैं, उनको भी मैं वेलकम करती हूँ, बहुत शुक्रिया अदा पेश करती हूँ आज के इफ्तार में आप शामिल हुए। साथ में जमात उलमा के मोहम्मद मदानी ग्रुप से जितने भी रिप्रेजेंटेटिव आए हैं उन सबको भी मैं बहुत बहुत वेलकम करती हूँ और मौलाना करीमुद्दीन साहब हैं, उनको भी वेलकम करती हूँ और जितने भी सारे हमारे निज़ामाबाद के इम्पॉर्टेंट माइनॉरिटी कम्युनिटी के रिप्रेजेंटेटिव आए हैं उन सबको भी मैं तहे दिल से इस इफ्तार में शामिल होने के लिए बहुत शुक्रिया अदा पेश करती हूँ। आप सब तो जानते हैं हमारे माननीय CM साहब KCR साहब बहुत ही ज़्यादा मुसलमानों के लिए अपने दिल में हमदर्दी रखते हैं और वो चाहते हैं कि मुसलमानों का बहुत अच्छे तरीके से तरक्की हो, तरक्की के साथ साथ जो हमारा शाही दर्जा था उसको वापस आने के लिए भी तहे दिल से उनका कोशिश जारी है और हम मान के चलते हैं कि तालीम के साथ साथ ही तरक्की हो सकती है तो इसीलिए बहुत ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन तालीम में देते हैं। और इस बहुत अच्छे महीने में, इस पाक महीने में, रमज़ान के महीने में निज़ामाबाद के शहर में रहने वाले सभी हमारे मुसलमान भाइयों के साथ आज इफ्तार में शामिल होने का मैं अपने आप को बहुत किस्मत खुशकिस्मत समझती हूँ क्योंकि रमज़ान के बारे में जब भी बात करते हैं मुझे सबसे ज़्यादा दिल से अच्छा लगने वाला बात यह है कि एक पूरे महीने में हम अपने आप को बहुत बेहतर बनाने के लिए ये पूरा महीने में काम करते रहते हैं। साथ में जो गरीबों का भूख क्या है उसका एहसास इस पूरे महीने में हम सबको होता है और जब भूख का एहसास होता है, भूख का वैल्यू पता चलता है, तब हमें पता चलता है कि हम कितने खुशकिस्मत हैं क्योंकि हमारे से ज़्यादा बदनसीब लोग बहुत हैं और उनकी मदद करने के लिए ये पूरा महीना हमें तैयार करता है, हमें बेहतर इंसान बनाता है ऐसा मैं समझती हूँ। और सबसे और एक भी अच्छा बात है कि देखिए जनरली कोई भी इंसान अपना गलती का कभी भी कबूल नहीं करते, जनरली कवर करने का कोशिश करते हैं, लेकिन इस
रमजान के 5 महीने में तो लोग गुनाह भी कबूल कर जाते हैं, माफी भी मांग लेते हैं, क्योंकि विश्वास ये करते हैं कि इस महीने में अपना गुनाह कबूल करने से डेफिनेटली अल्लाह ताला हमें माफ करते हैं और जन्नत नसीब करते हैं। और रमजान के इस महीने में कुरान शरीफ को अल्लाह ताला ने इस दुनिया को नवाजा है, तो इस महीने में, इस 5 महीने में जो भी दुआ मांगते हैं वो तो कबूल होना ही है। तो मैं आप सबसे इतना ही गुजारिश करूँगी कि आप सब दुआ में जरूर कैसीआर साहब को और ज्यादा मजबूत होने का और ज्यादा ताकत उनको देने का और ज्यादा आपके साथ उनको देने के लिए आप दुआ कीजिए, क्योंकि जितने कोशिश वो कर रहे हैं बनवाती इसके लिए उसको और आगे बढ़ाने के लिए आपका सपोर्ट भी चाहिए। और साथ में रियासत है तेलंगाना नया रियासत है और ये बहुत ही तेज रफ्तार से आगे बढ़ रहा है। पूरे हिंदुस्तान में आज नंबर 1 के स्टेट के जरिए से तेलंगाना को जाना जाता है। तो इस रियासत के खुशहाली के लिए, इस रियासत के तरक्की के लिए, इस रियासत के बरकत के लिए इस रमजान के 5 महीने में आप सब दुआ करें, बस यही मेरा गुजारिश है। और जितना भी निजामाबाद के हमारे कम्युनिटी के लिए मैं कर सकती हूँ वो तो मैं कंटिन्यूसली कोशिश कर रही हूँ। आज इस महीने में इस मौके पे मैं डिप्यूटी सीएम साहब से एक मैंने रिक्वेस्ट किया है, जो कभी भी हमारे निजामाबाद के कम्युनिटी को नहीं दिया गया है। हमारे यहाँ साहब एक 5 बहुत अच्छे जमात है जो बहुत ही इंटरेस्ट लेके कम्युनिटी के लिए काम करते हैं, और ये मैंने निजामाबाद में देखा है कि कोई भी जमात कभी भी रिप्रेजेंट करने के लिए मेरे पास आते हैं तो खुद का कोई भी नहीं पूछता, निजी उनके प्रॉब्लम्स नहीं पूछते, कम्युनिटी के बारे में पूछते, तो ये बहुत मुझे चीज़ अच्छा लगता है। इसीलिए मेरा आपसे रिक्वेस्ट है सर कि निजामाबाद टाउन में ये जमात के लिए कहीं भी अपना खुद का जगह कम लोगों के पास है, तो 5 एक इम्पॉर्टेंट जमात है सर, उन 5 जमात के लिए एक एक एकड़ का लैंड आपको मैं रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप गवर्नमेंट के तरफ से दीजिए और उन सारे 5 जमातों को 50-50 लाख का अलग से फंड देने का इंतजाम हम करेंगे। तो कंटिन्यूसली ये निजामाबाद शहर में एक एड्रेस बना रहेगा, क्योंकि जितने भी जमात हमारे निजामाबाद के हैं मैं मानती हूँ कि बहुत सारा कम्युनिटी डेवलपमेंट के लिए काम करते हैं, तो ये सारे जमात को सपोर्ट के लिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी सर। तो एक रिक्वेस्ट लेटर हमने आपको दिया था कि जमात उलमा मोहम्मद मदीना ग्रुप के लिए 1 एकड़ और जमात उलमा अरशद मदानी ग्रुप के लिए भी 1 एकड़ और जमात इस्लामी के लिए भी 1 एकड़ और सुन्नतुल जमात इंस्टीट्यूशन के लिए भी 1 एकड़ और जमात अहले हदीस के लिए भी 1 एकड़ का लैंड से मैं आपको रिक्वेस्ट करती हूँ सर। आप बहुत अच्छे मौके पर यहाँ पे हैं, तो आप यहाँ से आज अनाउंस करेंगे तो हमारे निजामाबाद के सारे कम्युनिटी भी बहुत हैप्पी फील करेंगे और साथ में हमारे पॉपुलेशन यहाँ मुसलमान भाइयों को बहुत ज़्यादा है, तो हज हाउस का निजामाबाद में ज़रूरी है। तो आपने कहा है कि बकरीद के पहले पहले हज हाउस का पॉपुलेशन भी डालने आप आएंगे, तो वो भी ऐलान आपके मुँह से सुनने में बहुत ही और अच्छा लगेगा सर। और साथ में जितने भी माइनॉरिटी इश्यूज़ थे आज बहुत टाइम लेके डिप्टी सीएम साहब ने हमारे रिव्यू किया है और रिव्यू में बहुत ही चीज़ें आगे आई थी और उन्होंने कभी का कभी उनका भी सोल्यूशन भी उन्होंने निकाल के दिया है। तो ऐसा ही स्पेशल मोहब्बत आपका निजामाबाद के साथ बने रहे मैं इसी दुआ के साथ, और वंस अगेन आई विश ऑल दी कम्युनिटी एंड मेरे सारे मुसलमान भाइयों को मैं बहुत बहुत रमज़ान के इस 5 महीने का मुबारकबाद देती हूँ। और ये तो हम सब जानते हैं और मानते हैं केसीआर साहब हमारे लीडर साहब हम सबको यही तहजीब दे चुके हैं कि जो भी है काम आगाज भी उन्हीं से होता है और अंजाम भी उन्हीं से मिलता है। ऊपर वालों के भरोसे रख के चलने वाले लोग हम हैं, बराबर कम्युनिटी के साथ कम्युनिटी के तरक्की के लिए काम करने वाले लोग हैं, तो हमें सपोर्ट करते हुए हमारे डिप्टी सीएम साहब को बात करने के लिए मैं रिक्वेस्ट करती हूँ। विशेष नायब वजीर आला जनाब मोहम्मद साहब, अरकान पार्लियामेंट मोहतरमा अल्लाह कविता भाई, अरकान असम्बली बिगाला गणेश गुप्ता सर, यहाँ पे सभी बैठे हमारे भाई, यहाँ पे सभी जो खड़े हैं उन सबके लिए इस मुकद्दस महीने का आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। निज़ामाबाद मशहूर है अमन चैन के लिए, वतन परस्ती के लिए, तो इस वतन परस्ती और अमन के लिए अपना से दुआ करता हूँ निज़ामाबाद को इसी तरह का तरक्की का मौका मिले
आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो इस पाक महीने का, बहुत बहुत मुबारक हो एडवांस काफ़ी मुबारक रमजान। और मैं गुजारिश करता हूँ नायब वजीर आला जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलाम अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मुझे निज़ामाबाद पर फख्र है क्योंकि आपकी एमपी कविता मैडम हिंदुस्तान में नंबर वन एमपी है। उन्होंने खास तौर से मुसलमानों के लिए रिजर्वेशन के लिए पार्लियामेंट में मुसलसिल एहतजाज करते रहे और मैं आज दुआई से कहता हूँ कि ज़रूर रिजर्वेशन मिलेगा। अल्लाह ताला हमेशा उन लोगों का साथ देता है जो हक की जंग लड़ते हैं और हमारे आदरणीय सीएम साहब ने तेलंगाना के लिए भी हक की जंग लड़ी और इस रिजर्वेशन के लिए भी हक की जंग लड़ रहे। अल्लाह ताला उसमें ज़रूर कामयाब देगा। मैं रमजान शरीफ में इस महीने के मुकद्दस महीने में और आज इफ्तार के टाइम से आपसे गुजारिश करता हूँ, आप अल्लाह ताला से दुआ कीजिए, अल्लाह ताला ज़रूर इस रिजर्वेशन में हमें कामयाबी देगा। आपके MLA गणेश गुप्ता साहब, आपकी मेयर सुजाता मैडम, आप कलेक्टर साहब राम मोहन साहब, जेसी साहब, रविंदर बेटे साहब, हमारे आदिल अजीज और तारिक अंसारी साहब जो स्टेट सेक्रेटरी हैं और मेरे तमाम भाइयों जो डाइस पर बैठे हैं। यकीनन हमारे सीएम साहब ने तेलंगाना हासिल करने के बाद जिस कौमी एकजहती का मुजाहरा किया उसके लिए सारे हिंदुस्तान में उसकी मिसाल नहीं दी जाती है। यकीनन हम फख्र करते हैं, अल्लाह ताला ने हमें बहुत अच्छा लीडर नसीब फरमाया। तेलंगाना मूवमेंट में भी उन्होंने 14 साल बगैर किसी वायलेंस के मूवमेंट चलाते हुए तेलंगाना हासिल किया और तेलंगाना हासिल होने से पहले बहुत से लोग बड़ी बड़ी बात करते थे, ना हमारे पास करंट था ना सारे हिंदुस्तान में तेलंगाना का नाम रोशन किया। आज यहाँ पर जितने वेलफेयर स्कीम होते हैं 60,000 करोड़ से ज़्यादा हमारे पास वेलफेयर स्कीम पर खर्चा किया जा रहा है, जबकि तेलंगाना बनने से पहले हमें 60,000 करोड़ हमें स्टेट को नहीं मिला करते थे। सीएम साहब ने उस तरीके से हमारे स्टेट को डेवलप किया और हमारे माइनॉरिटी भाइयों के लिए 2,000 करोड़ का बजट रखा और ख़ासतौर से मैं आज भी कलेक्टर मीटिंग में कलेक्टर साहब ने कहा, कलेक्टर साहब के सामने हमारे अब्दुल कलाम आजाद साहब जो हिंदुस्तान की आज़ादी में बहुत बड़ा नाम कमाए थे, मौलाना जो पहले वज़ीर तालीम थे, उन्होंने एक बात कहा था, जिस कौम की तालीम और जबान खींची जाती है वो कौम जवाब फिर हो जाती है। इसलिए हमारे आदरणीय सीएम साहब ने उर्दू को दूसरी सरकारी जबान का दर्जा दिया और हमारे लिए 204 रेजिडेंशियल स्कूल खोले हैं। आज भी मैं कविता मैडम को देखी गहरों से मुबारकबाद देता हूँ, उन्होंने मुतसिब प्रोग्राम करते रहे। हम IT कॉलेज के वहाँ पर बॉयज के लिए हॉस्टल का फाउंडेशन था, उसके साथ कॉलेज के कंपाउंड वाल का और सबसे अहम माइनॉरिटी रेजिडेंशियल स्कूल का फाउंडेशन डाला गया। आज रमजान शरीफ में इफ्तार से पहले उन्होंने इफ्तिदा की और अल्लाह से दुआ करता हूँ 204 रेजिडेंशियल स्कूल पूरे पूरे मुकम्मिल जरूर जमीन के साथ आला तरीके से बिल्डिंग बनेंगे और हर बिल्डिंग के लिए हमारे आदरणीय सीएम साहब ने 18 करोड़ रुपये सैंक्शन किए। यकीनन हम लोग खुश नसीब है, सीएम साहब ने हमारी तरक्की के लिए जितनी जद्दोजहद कर रहे हैं, जितना हमारे लिए उन्होंने आगे बढ़ाने के लिए इस स्टेट को और खासतौर से मुसलमानों को जितना हमारे सीएम साहब काम कर रहे हैं, मैं समझता हूँ हिंदुस्तान में किसी स्टेट को काम नहीं हो रहा है। आज हमारे स्टेट के अंदर जितने डेवलपमेंट है उसे देखकर दूसरे स्टेट के लोग तंग होते हैं। कविता मैडम साहिबा ने खुद एक बार मुझे फ़ोन किया कि अपने स्टेट के डेवलपमेंट स्कीम आप इमीडिएट भिजाइए, मुझे दूसरे स्टेट के MP पूछ रहे हैं कि यहाँ पर इतना तेज़ी से डेवलपमेंट आ रहा है, आपके हमारे स्टेट में कहीं पर भी ऐसे डेवलपमेंट स्कीम नहीं है। अल्लाह का फजल है हमारे स्टेट पे, हमारे CM साहब हिंदुस्तान में नंबर वन है, उसी तरह हमारी स्टेट भी हिंदुस्तान में नंबर वन है। जिस तरीके से तेज़ी से तरक्की कर रही है, मैं तमाम इस मुकद्दस महीने में तमाम खासतौर से हमारे मुस्लिम भाइयों से, क्योंकि कविता मैडम बता चुके हैं इस महीने में ही कुरान नाजिल हुई थी, ये महीना बड़ा मुतबरिक है, हम लोग रोजा रहते हैं और इसके लिए दुआ करने की मैं सबसे अपील करता हूँ। और खासतौर से कविता मैडम ने एक बात कही कि आपके पास जितने जमात इस्लामी से ताल्लुक रहने वाले जितने आदेश हैं, अरशद मंदी साहब ग्रुप से हाफिज लायक साहब, जमात इस्लामी से मौलाना अब्दुल हलीम साहब, सुन्नतुल जमात से अब्दुल राशिद रज़ा रज़वी साहब, अहले हदीस से जनाब वजीउल्लाह साहब और जमात उम्मा मोहम्मद मदी ग्रुप से वलीउल्लाह साहब
और मौलाना करीमुद्दीन साहब यहाँ मौजूद है। मोहतरमा ने हर एक जमात को एक एक एकड़ जमीन देने के लिए उससे इससे पहले भी लेटर भेजा था, मैं उसे फॉरवर्ड कर चुका हूँ। इंशाल्लाह बहुत जल्द वो जमीन आप लोगों को मिल जाएगी, ताकि जमात की जमीन रहेगी तो लोगों को अच्छी से अच्छी तालीम देंगे। एक खास बात कविता मैडम ने बताई कि आपने कभी भी अपने लिए कभी कुछ नहीं मांगा, सिर्फ कौम की तरफ के लिए मांगा है। और हमारे अल्लाह के फजल से हमारे सीएम साहब का भी वही रहता है कि कौम जो आज से 70 साल पहले हुकूमत करती थी आज दलितों से कमजोर क्यों हो चुकी है, उन्हें डेवलप करने के लिए सीएम साहब ने हर तरीके से हर तरह जितनी मदद हो सकती है वो करते हुए डेवलप करना चाह रहा है भाइयों को। और बहुत जल्द इंशाल्लाह बकरीद तक इंशाल्लाह जमीन जरूर अलाट हो जाएगी और मैं खुद इस फाउंडेशन के लिए जरूर आऊँगा और 50-50 लाख रुपये ईच ऑर्गेनाइजेशन को 50-50 लाख रुपए ईच ऑर्गेनाइजेशन को हमारे एमपी मोहतरमा ने ऐलान किया है, तो उसका भी खैर मकदम करता हूँ। और अच्छा उसके बारे में कहा गया है यकीनन हैदराबाद के बाद सबसे ज़्यादा तादाद में अगर मुसलमान रहते तो इस निज़ामाबाद में रहते, यहाँ पर हर चीज़ की ज़रूरत है। वो भी उसी के साथ साथ इंशाल्लाह बकरीद से यकीनन हम लोग किस्मत वाले, अल्लाह ताला ने हमें सीएम अच्छा सीएम नसीब फरमाया तो हिंदुस्तान में नहीं और निज़ामाबाद के लोग भी किस्मत वाले, आपको अल्लाह ताला ने एक बहुत अच्छी एमपी अदा की है तो आपके दिल से आप लोगों की खिदमत करने का बहुत बड़ा जज्बा रखते हैं, उनको दिल की गहराई से मुबारकबाद देते हुए आप तमाम लोगों को और कविता मैडम को भी दिल की गहराई से इतनी मुबारकबाद देता हूँ। तो लोग कोई वक्त ज़ाय होने नहीं देते, आज भी कई प्रोग्राम करते हुए इफ्तार पार्टी का इस्तेमाल किया गया, अल्लाह ताला इसी तरह निज़ामाबाद को तरक्की दे और हमारे कविता मैडम के जरिए आप तमाम लोगों की भलाई हो। आप तमाम से यही बात कहते हुए मैं उत्साह होना चाहता हूँ दोनों को
सर का ऐलान करो अल्लाह उठा रहे मैं सारे मुसलमान भाइयों से गुजारिश करता हूँ कि इसके बाद नमाज टाइम भी है, ये किंग पैलेस में भी है, इसके बाद शाम का इंतजाम दोनों फंक्शन हॉल में किया गया, क्लासिक फंक्शन हॉल में किंग पैलेस में। आप सब लोगों से दिल से गुजारिश करता हूँ कि आप लोग शाम होने के बाद ही जाएंगे, काम लोग మనకి నీళ్ళు కావాలి కదా, కొంచెం చూస్తారు సార్షక్ పోలేదు.